हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे इन्फिनिक्स स्मार्ट 6 एचडी के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सेट रिंगटोन। तो गाइस अगर आप अपने फोन में रिंगटोन सेट करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए आप रिंगटोन्स ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए कुछ रिंगटोन्स दी जाती, तो यहाँ से आप देखिए सिलेक्ट करके रिंगटोन सेट कर सकते। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए ऐड रिंगटोन्स पे आप क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ से आप देखिए आपने जो भी थर्ड पार्टी सॉन्ग्स वगैरह म्यूज़िक वगैरह डाउनलोड किए होंगे तो आप सिलेक्ट करके रिंगटोन सेट कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।